हाय मेरे प्यारे बच्चों, देखिए पार्ट तीसरा आ गया हमारा। दूसरे पार्ट में गड्ढे में मिट्टी डाल के और पत्थर डाला गया था। अब उसके ऊपर लोलर चल रहा है बच्चों। देखिए लोलर चलने के बाद बच्चों हमारी ट्रक पार्क में कैसे घास का बंडल लेके आती है बच्चों, चारों तरफ बंडल लगा देती है बच्चों। उसके बाद फिर हमारी ट्रक जो आएगी बहुत बड़ा पत्थर लेके आएगी और ईंट पूरी बाउंड्री बना दिया जाएगा बच्चों। देखिए इस ईंट से कैसे बाउंड्री बनता है बच्चों। बनने के बाद कुछ इस तरीके से हमारा पार्क दिखने वाला है बच्चों। चलिए अब हम अपने लोलर गाड़ी को, जो रोड लोलर होती है, ज़मीन को समतल करती है बच्चों, उसको हम लोग बनाएंगे। देखिए क्योंकि हमारी जो लोलर काम किया था पहले में, यही लोलर था बच्चों। इस रोड लोलर कहते हैं इसको, क्योंकि ये मट्टी पत्थर दबाने के लिए और रोड को बनाने के लिए बहुत काम में आता है बच्चों। चलिए हमारी अब हम इसमें डीजल भरा लेंगे बच्चों, क्योंकि हमारे डीजल हो चुका है ख़त्म। क्योंकि काम करने के बाद हमारी मशीन में सारे डीजल हो गए ख़त्म और हमारा टायर भी हो गया है पंचर बच्चों। देखिए कैसे हम हवा डाल रहे हैं बच्चों। हवा डाल के इसको ले जाएंगे अपने गैरेज में बच्चों। चलिए बच्चों इसको पहुंचा के हम आते हैं फिर से बच्चों। अब हमारा धो लेंगे, पहले हम अच्छे से स्प्रे मारेंगे, क्योंकि हम इससे गंदे लेके नहीं जा सकते हैं बच्चों। इसको हम धोने के बाद ही लेके जाएंगे अपने गैरेज में बच्चों, क्योंकि वहाँ जाके इसमें काम होगा बच्चों। चलिए बच्चों अच्छे से पानी से धोने के बाद हम इसे लेके जाएंगे बच्चों। ओके। अब हमारा जो ट्रक बच्चों घास का बंडल लेके आया था बच्चों, आपने देखा ही था। अब घास का बंडल लेके आने के बाद बच्चों हमारा जो ट्रक है इस तरीके से पहले बना था। बनने के बाद बच्चों फिर हमारे घास का बंडल लेने गया था बच्चों। चलिए हम उस ट्रक में बच्चों पहले डीजल डाल लेते हैं बच्चों। और हमारा ट्रक टायर पंचर भी हो गया है बच्चों। देखिए क्योंकि अब काम करने के बाद साइड से आने के बाद टायर पंचर हो गया बच्चों। हमारी सारी गाड़ियों का टायर पंचर हो गया बच्चों। देखिए इसमें हवा डाल के बच्चों इसको हम ले जाएंगे गैरेज तक, क्योंकि उससे पहले हम लेके जाएंगे इसको वॉशिंग पॉइंट तक बच्चों, क्योंकि वॉशिंग पॉइंट में इसको धोएंगे ले जाके बच्चों हम। चलिए यहाँ से हम अच्छे से स्प्रे मार के ब्रश मार के धोएंगे बच्चों। धोने के बाद बच्चों ये जाएगा हमारा कंपनी में बच्चों। देखिए पानी से मार दिए प्रेशर। चलिए बच्चों ये हमारी जो ट्रक है बच्चों ढेर सारा जो ईंट का पत्थर लेके आई थी बच्चों बाउंड्री बनाने के लिए। चलिए बच्चों वो हमारी ट्रक देखिए इस तरीके से कुछ इंजीनियर ने तैयार किया था बच्चों। और तैयार करने के बाद इसको कंस्ट्रक्शन लाइन के लिए भेज दिया गया था बच्चों। चलिए अब हम इस ट्रक को कंप्लीट करने के बाद बच्चों आपको दिखाएंगे ट्रक में कैसे डीजल भराएगा बच्चों। देखिए अब इस ट्रक में हम बच्चों डीजल डालेंगे और डीजल डालने के बाद बच्चों चलिए हम डालते हैं डीजल। देखिए और डीजल डालने के बाद इसको भी हम वॉशिंग सेंटर लेके जाएंगे बच्चों। चलिए ठीक है बच्चों, इसको हम डीजल भराने के बाद इसमें हवा डालेंगे, क्योंकि हमारा टायर हो गया है पंचर बच्चों। ओके बच्चों हवा डाल के अभी हम काम चलाएंगे बच्चों फाइनली। चलिए इसको हम अब आगे वॉशिंग पॉइंट में लेके बच्चों, वॉशिंग जहाँ हमारी गाड़ी होती है वहाँ हम इसको वॉशिंग कराएंगे बच्चों। खूब अच्छे से धोएंगे बच्चों, यानी धुलाएंगे बच्चों। चलिए हमारा गाड़ी वॉशिंग पॉइंट में धुल रहा है बच्चों। चलिए देखिए कैसे ब्रश मार के अच्छे से सफाई हो रही है बच्चों। चलिए बच्चों धोने के बाद इसको हम ले जाएंगे अपने कंपनी में। चलिए बच्चों बाय बाय। पार्ट